أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين معزز ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدة فرت حسين اسپیشل نشریات جیسا کہ آپ سب واقف ہیں آج ہم لوگ یہ سعادت ہم کو حاصل ہو رہی ہے کہ ہدایت ٹی وی کی 13th اینیورسری کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو اس کے حوالے سے آج کی خصوصی نشریات ہیں اور آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ لوگوں کی سپورٹ آپ کی کوآپریشن کی وجہ سے ماشاءاللہ سے ہدایت ٹی وی اپنے مشن پر رواں دواں ہے اور بہت ہی کامیابی کے ساتھ اپنے فرائض کو ادا کر رہا ہے انشاءاللہ آج ہم اس حوالے سے آپ کی فون کال بھی لیں گے آپ کے ویوز بھی لیں گے آپ کی اوپینین بھی لیں گے کہ آپ ہدایت ٹی وی کو کیسے دیکھتے ہیں اور اتنے سالوں میں ہدایت ٹی وی نے کتنی ترقی کی ہے اور کیا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں مزید بہتری کی جا سکتی ہے تو آپ کی رائے ہمارے لیے بہت زیادہ مقدم ہے امپورٹنٹ ہے تو پلیز پلیز اس اپورچونیٹی کو اویل کرتے ہوئے آپ فون کال کے ذریعے سے اپنی رائے ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور ہدایت ٹی وی کی مینجمنٹ کو مبارکباد پیش کر سکتے ہیں آج کے اس مخصوص دن کے حوالے سے کہ ماشاءاللہ سے ہدایت ٹی وی 13 برس کا ہو گیا ہے اور اس میں انتھک محنت تمام ٹیم کی جو ہے وہ موجود ہے کہ کس طریقے سے یہ 13 برس ہم لوگوں نے بہت ہی محنت کے ساتھ بہت ہی اخلاص کے ساتھ بہت جد و جہد کے ساتھ گزارے ہیں اور آپ کے گھروں تک دین الہی کو پہنچایا ہے اور بہت سے ہمارے جو ویورز ہیں وہ اس سے مستفید ہوئے ہیں اور انشاءاللہ آپ کی تعاون رہا آپ کی مدد رہی آپ کی سپورٹ رہی تو یہ ہدایت ٹی وی اسی طریقے سے رواں اور دواں رہے گا اور ہر دور کے لیے ایک بہترین ذریعہ رہبری کا اور ہدایت کا اس کے پلیٹ فارم سے جاری اور ساری رہے گا جی ناظرین آج کے ہمارے اس اسپیشل پروگرام میں ہمارے ساتھ جو ہیں وہ گیسٹ بھی شامل ہوں گے انشاءاللہ اور جو ہمارے ہدایت ٹی وی کے پریزنٹرز ہیں برمنگم اسٹوڈیو کی طرف سے ہماری سسٹر رباب طاہرہ صاحبہ جو ہیں وہ جرمنی سے ہم کو جوائن کریں گی سکینہ جو ہیں وہ ہمیں تنزانیہ سے جوائن کریں گی اور باقی ہمارے جو لوکل پریزنٹرز ہیں وہ بھی ہم کو اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہوں گے اور میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ان تمام ویورز کی کہ جنہوں نے اپنے میسیجز ہم تک پہنچائے ہیں انشاءاللہ ان میسیجز کو بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور خوشی کا موقع ہے تو مدحت سرائی اور منقبت سے بھی ہم آپ کو محسوس کریں گے انشاءاللہ عزیز تو ابھی میں جو ہوں وہ انوائٹ کرتی ہوں بہت رسپیکٹڈ گیسٹ سسٹر رباب طاہرہ صاحبہ کو اور سکینہ کو جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت بہت آپ لوگوں کو ہدایت ٹی وی کی 13ویں سالگرہ مبارک ہو اور ہم چاہیں گے کہ آپ بھی ہمارے پروگرام میں شامل ہوں اور گفتگو کا آغاز کریں جی سسٹر طاہرہ ہم آپ سے اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں فرمائیے آپ کیا کہیں گی آج کے دن کے حوالے سے اور ہدایت ٹی وی کے حوالے سے جو ان کی سروسز ہیں جی فرمائیے ہدایت اپنے
मैं तहे दिल से इन तमाम मुंतजमीन को जो तौफीक इलाही के अहल हुए और आप जैसी मुकद्दर शख्सियतों को जिन्होंने इस अपने रास्ते को इस चैनल को तबलीग दीन के लिए अपने आप को वक्फ किया इस्तेमाल किया है और वो लोग के जो अपनी पूरी मुहब्बत और तआवुन और तवज्जो के साथ इसको समाज फरमाते हैं और अपने राय हक को रोशन करते हैं उन सबको दिल से मुबारकबाद पेश करती हूँ। हमें तौफीक दे कि हम और आगे बढ़ते रहें। मैंने चंद अशार भी लिखे हैं चलते रास्ते में, कोशिश करूंगी कि ऐसे सुनाऊं क्योंकि कई पार्टियां खानी पे हूँ और उसके बाद मुझे करना है। जी बिल्कुल, हम आपसे अशार भी सुनेंगे, बेशक प्रोग्राम को चार चांद लग जाएंगे आपकी शायरी के ज़रिए से। तो अभी हम सिस्टर सुकैना की तरफ जाते हैं, माशाल्लाह जो यूथ को प्रेजेंट करती हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम हिदायत टीवी से वेरी इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम जो है वो पेश करती हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। तो हम इनके भी बहुत शुक्रगुजार हैं इनकी सर्विसेज के। और मैं आपसे सुकैना चाहूँगी कि आप फरमाइए हिदायत टीवी के को आप कैसे देखती हैं और आपकी एरिया में व्यूअरशिप कैसी है और लोग कितना इससे जो है फ़ायदा उठा रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं सबको ईद गदीर मुबारक भी पेश करना चाहूँगी। इतने खूबसूरत अय्याम जो हैं हम इसमें जो है शामिल हैं और कोइंसिडेंटली हिदायत टीवी की एनिवर्सरी भी इन खुश अय्यामों में जो है वो पड़ रही है, तो ये बहुत अच्छी बात है। एक साथ बहुत सारी खुशियाँ हम लोग मना रहे हैं। हिदायत टीवी को मैं बहुत थैंक्स कहना चाहूँगी कि आपने सबने मुझे इस काबिल समझा कि मैं यूथ मैटर्स को रिप्रेजेंट कर सकूँ और मुझे भी बहुत खुशी होती है, बहुत इंटरेस्ट है मुझे कि मैं ये यूथ मैटर्स को रिप्रेजेंट कर रही हूँ हिदायत टीवी की तरफ से। और तंजानिया में स्पेशली जो व्यूअर्स हैं वो बहुत प्रोग्राम को इंजॉय कर रहे हैं, मुझे बाकायदा कमेंट्स और फीडबैक्स पर्सनली मिलते हैं कि थैंक्स टू हिदायत टीवी फॉर कमिंग अप विद दिस आइडिया एंड फॉर ब्रिंगिंग द यूथ फोर्थ, बिकॉज इतने सारी ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो यूथ्स के साथ हमें डिस्कस करने चाहिए और एंड आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्लेटफॉर्म्स वेयर यू नो सच प्रेसिंग एंड बर्निंग इश्यूज कैन बी एक्चुअली डिस्कस्ड। तो अल्हम्दुलिल्लाह के हिदायत टीवी ने जो है ये फुर्सत और मौका और अपॉर्चुनिटी दी है टू रिप्रेजेंट यूथ्स अराउंड द वर्ल्ड, क्योंकि हमारे पास जो गेस्ट भी आते हैं, जो मेहमान आते हैं वो फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ग्लोब लिटरली ज्वाइन करते हैं, तो हमें जो है पता चलता है कि यूथ्स में क्या टैलेंट है और क्या उनकी क्या सोच है, स्पेशली कनेक्टिंग टू द टीचिंग्स ऑफ द अहलुल बैत और दीन इस्लाम को जो है मद्देनजर रखते हुए जो हम टॉपिक्स डिस्कस करते हैं और दूसरे भी बहुत सारे इंफॉर्मेटिव टॉपिक्स। तो आई थिंक दिस हैज रियली ओपनड अप लॉट्स ऑफ वेज फॉर द यूथ्स टू कम्युनिकेट ऑन सच अ प्लेटफॉर्म। थैंक यू सो मच हिदायत टीवी। सिस्टर सुकैना, आपने बहुत ही ब्यूटीफुली जो है वो हिदायत टीवी के हवाले से उसकी सर्विस के हवाले से गुफ्तगू की और यकीन जाने कि हिदायत टीवी और बिलखसूस मेरी पर्सनली मैं बहुत ज़्यादा इस तरफ कहना चाहिए तवज्जो देती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी यूथ के प्रोग्राम हों क्योंकि ये हमारा फ्यूचर है और हम जाहिर रहेंगे कि एक ना एक दिन ये हमारी जगह बैठे होंगे और अगर ये इस चीज़ में इंटरेस्ट लेंगे और दीन इस्लाम की तालीमात के को दूसरों तक पहुंचाएंगे तो नेचुरली इस तरीके से वो कहते हैं ना शम्मा से शम्मा जले है ना,
इसी तरीके से बिल्कुल कारवां जो है आगे बढ़ता रहे। तो मैं जो हूँ वो बहुत खुश होती हूँ जब हमारी यूथ अपने ये जो पीरियड होता है जिसमें वो लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं मगर दीन के तरफ भी उनका इंटरेस्ट होता है और वो उसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो रियली आई एम रियली अप्रिशिएटेड दिस एफर्ट और यू नो कि जो आप लोगों की इस तरह की सर्विसेज हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे साथ जो हैं वो पाकिस्तान से एक और शख्सियत जो कि यूथ को रिप्रेजेंट करती हैं और गाहे बगाहे हमारे प्रोग्राम में हिस्सा लेती हैं और जो भी उनकी नॉलेज है वो हमारे साथ शेयर करती हैं। मदरसा टीचर भी हैं और माशाल्लाह वेरी क्वालिफाइड गर्ल और वो हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में पाकिस्तान से शिरकत कर रही हैं। और हिदायत टीवी के इस 13th एनिवर्सरी पे उनका क्या ख्याल है हम आपके साथ उसको शेयर करते हैं। जी फ्रॉम पाकिस्तान कुरसुम अब्बास साहिबा। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم मैं कुलसुम अब्बास कराची पाकिस्तान से हिदायत टीवी की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि उन्होंने बेहतरीन तरीक़े से दीन खुदा के पैगाम को आम करने में और इस्लाम की खदमत में उन्होंने पूरा एक साल बेहतरीन तरीके से गुजारा और शुक्रिया अदा करती हूँ हिदायत टीवी की टीम का कि उन्होंने यह हमें प्लेटफॉर्म मुहैया किया कि हम अपने थोड़े से इल्म को आप लोगों के साथ शेयर कर सकें ताकि दीन इलाही के पैगाम को आम करने में ये जो नेक काम है इसमें हम थोड़ा सा अपना इस सदक़ा जारिया में अपना हिस्सा डाल सकें कि इसका सवाब दुनिया में और आखिरत में हर उस बशर को मिलेगा कि जो अल्लाह सुब्हान तआला के दीन के पैगाम को आम करने में अपनी थोड़ी सी भी थोड़ा सा भी हिस्सा डालता है थोड़ा सा भी पार्ट लेता है। तो जितने भी आलम दीन इस प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं उन सब के लिए तहे दिल से बेहतरीन दुआएं हम सब की तरफ से कि अल्लाह सुब्हान ताला उनको जो है वो अपने हिफ्ज़ो अमान में रख के तमाम वबा व बला से महफूज रखे और तमाम मोमिनीन व मोमिनात को हर तरह की वबा व बला से महफूज रखे और खसूसियत के साथ हिदायत टीवी की पूरी टीम के मेम्बरान के लिए ये दुआ है और जितने जोश व जज्बे के साथ ये दीन इलाही में अपना हिस्सा डाल रहे हैं उनकी तौफीकात में और इजाफा हो। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक दफ़ा मस्जिद नबवी में तशरीफ़ ले जाते हैं तो वो दो ग्रोह को देखते हैं कि एक नमाज की सूरत में इबादत खुदा में मशगूल है और एक दीन इस्लाम के यानी दीनी गुफ्तगू में बहस व मुबाहसे में मशगूल है। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब से फरमाते हैं कि ये दोनों ही गिरोह अल्लाह सुब्हान तआला की इबादत में मशगूल हैं एक नमाज के ज़रिए और दूसरे जो है वो दीनी बहस के ज़रिए, लेकिन मैं उस गिरोह को तरजीह दूँगा उस गिरोह में शामिल होना चाहूँगा कि जो दीन इलाही के अहकामात के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि इंसान को जब मारिफत हासिल होती है तभी इबादत में लुत्फ़ आता है तभी वो अल्लाह सुब्हान तआला की मारिफत हासिल कर सकता है। तो इल्म हासिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हिदायत टीवी ने ये जो अपने ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई है और उसे बखूबी अंजाम दे रहे हैं, तो इस पर हम सब उनको तहे दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं। शुक्रिया, वस्सलामु अलैकुम। बेटी कुलसुम अब्बास साहिबा के आपने बहुत ही बेहतरीन तरीके से तहनियत तो मुबारकबाद पेश की है हिदायत टीवी को और अल्लाह सुब्हान ताला इसी तरीके से हमें तौफीक दे कि हम अपने व्यूअर्स को मुतमईन कर सकें और बेहतर तरीके से इखलास के साथ हम पैगाम अहले बैत को पैगाम हक को तमाम दुनिया में आम कर सकें और इसमें किसी किस्म के शको शुबे की गुंजाइश नहीं है कि हर स्कूल ऑफ थॉट के लोग जो हैं वो हमारे व्यूअर हैं और बहुत ही दिलचस्पी के साथ हमारे प्रोग्रामों को देखते हैं और जो उनको कन्फ्यूजन होता है किसी हवाले से तो वो जो हैं वो हमें फ़ोन कॉल के ज़रिए से हमारे साथ अपनी
फीलिंग्स को शेयर करते हैं और हिदायत टीवी वो चैलेंज है कि कभी भी उन कॉल्स को रिसीव करने में जो है वो रिफ्यूज़ नहीं करता उन कॉल्स को, कि जो कि कुछ इस तरह की गुफ्तगु हो कि जो जिसमें क्रिटिसिज्म हो, जिसमें शक व शुबात हो, तो हम जो है सलूनी सलूनी के मानने वाले हैं, लिहाजा हम हर एक फ़ोन कॉल को रिसीव करते हैं और हत्तुल इम्कान कोशिश करते हैं कि उनके जहन में जो कन्फ्यूजन है उसको दूर किया जा सके। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इसी तरीके से हमें सब्र दे, हिम्मत दे, हौसला दे, वसअत कल्बी दे कि हम दूसरों के व्यूज़ को सुनने की अपने अंदर कहने सलाहियत पैदा कर सकें और हत्तुल इम्कान हम दीन कुरान सुन्नत हदीस के ज़रिए से उनको मुतमईन बख्श जवाब दे सकें। तो जी नाज़रीन, प्रोग्राम को और पुरनूर बनाते हैं हमारे साथ आपकी जानी पहचानी शख्सियत रहमानी सिस्टर ने हमें ज्वाइन किया है और आज के बेहतरीन इस मौके पर जो कि हिदायत टीवी की हम लोग एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं उस पर वो अपनी पुरसोज और पुरअसर आवाज़ में जो है वो मनकबत का नजराना पेश करेंगी। तो दुरूद के साथ हम उनका इस्तकबाल करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। आज ईद गदीर के इस खुशी के मौके पर हम सब नाज़रीन को बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं और इसके साथ हिदायत टीवी की मैनेजमेंट और उनकी पूरी टीम को खुसूसी मुबारकबाद देते हैं आज उनकी 13th एनिवर्सरी के मौके पर। हमारी ये दुआ है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम उनकी तौफीकात में और इजाफा करें और आप हमेशा इसी तरह अहले बैत की खिदमत अंजाम देते रहें। आमीन। एक चंद अशआर के साथ शुरू करते हैं बावाज़े बुलंद सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अली मौला करेंगे गदीरी थे गदीरी है गदीरी ही रहेंगे। अली मौला करेंगे गदीरी थे गदीरी है गदीरी ही रहेंगे। जो आगे जा चुके उनको भी वापस बुलाओ, जो पीछे रह गए उनसे ही कहो जल्दी से आओ। कोई ऐलान होना है जो सब मिलके सुनेंगे। गदीरी थे गदीरी है गदीरी ही रहेंगे। अली मौला करेंगे गदीरी थे गदीरी है गदीरी ही रहेंगे। नारे हैदरी या अली मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जल फरजहुम। याली मौला या मौला या नूरे दावरी या मौला जाने पयंबर या मौला लिए है दरिया मौला। या मौला या नूरे दावरी या मौला जाने पयंबर या मौला लिए है दरिया मौला। शाहे मर्दा शेरे यज़दा कुवते परवरदिगार, शाहे मर्दा शेरे यज़दा कुवते परवरदिगार। ला फताह इल्ला लिल्लाह सैफ इल्ला
या ज़ुल्फ़िकार, या शहंशाहे नजफ, हाथ है बस तेरी तरफ। दीन पे जब मुश्किल पड़ी तो उस घड़ी तेला यहू ही बहार। काबे में तेरी विलादत, मस्जिद में तेरी शहादत, लाजिम है तेरी विलायत लाजिम है। या मौला या नूरे दावर, या मौला जाने पयंबर, या मौला अली है दरिया मौला। जब नबी बाद अली सा कोई बेहतर ही नहीं, हक है ये ऐसा कोई आलिम और रहबर भी नहीं। कोई दूजा अली मिलना तो बहुत दूर की बात, सारी दुनिया में कोई दूजा कलर दर भी नहीं। हक की ताजीम करो, सच को तस्लीम करो, मुस्तफा का जानशी कोई नहीं बस है अली के सिवा। अल्लाह ने इसको चुना है, नबियों का मुश्किल कुशा है, मोमिन का ये पेशवा है मोमिन का। या मौला या नूरे तावर, या मौला जाने पयंबर, या मौला अली है दरिया मौला। शेर ने अपना बदन पर जो से जाड़ा, जैसे मरहबो हार सो अंतर को पछाड़ा है से। जैसे एक बच्चा पलटता है कोई वर के किताब, मौला तूने दर खैबर को खाड़ा है से। खंदको तो बदर नहर वासिफिनो खबर, वो हो जंग के वाकियात, ख़ज़बात की बात तुझ सा कोई ना मिला। दिलावर का सानी नहीं है, सफदर का सानी नहीं है, हैदर का सानी नहीं है हैदर का। या मौला या नूरे दावर, या मौला जाने पयंबर, या मौला अली हैदर या मौला। एक मौला ने किया दूसरे मौला से कना, खुम हैदर की विलायत का सुना तू पैगाम। ऐ मेरे प्यारे नबी, ना किया कुछ ना किया, रब की जानिब से रिसालत पे भी वाजिब है ये काम। जब नबी ने कर दिया खुम ऐलाने वेला, मौजज़ा कैसे हुए अंधे देखे बैरों ने भी ये सुना। रब औला नबी औला, ज़बां बोली दिल भी है बोला, अली मौला अली मौला अली मौला। या मौला या नूरे दावर, या मौला जाने पयंबर, या मौला अली है दरिया मौला। या मौला या नूरे दावर, या मौला जाने पयंबर, या मौला अली है दरिया मौला। आवाज़ बुलंद सलावात, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व जल फरजहुम। रजहुम माशाल्लाह, बेहतरीन कलाम, बेहतरीन अंदाज से खुदावंद करीम आपकी तौफीकात में इजाफा करे, और आपने महफिल को बहुत ही पुरनूर बना दिया माशाल्लाह से। जी नाजरीन, उम्मीद है आप लोग बहुत इंजॉय कर रहे होंगे हिदायत टीवी की एनिवर्सरी को, और मुझे यकीन है कि जो हमारे सिंसियर व्यूअर्स हैं, जो रेगुलर व्यूअर्स हैं, जो कोई प्रोग्राम मिस नहीं करते हैं, फ़ोन कॉल के ज़रिए से ज़रूर हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगे, और हम आपकी राय आपकी ओपिनियन के भी मुंतज़िर हैं, चाहे पॉजिटिव और नेगेटिव, जिस तरीके से भी आपकी जो भी फीलिंग है, मोस्ट वेलकम, आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। जैसा कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि हमारी रिस्पेक्टेड सिस्टर मोहतरमा
रुबाब तहरा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और तंजानिया से सुकैना मौजूद हैं। तो हम चलते हैं सिस्टर रुबाब तहरा साहिबा की तरफ और उनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपना कलाम हमारे साथ शेयर करें। और हकीकत है कि नसर अपनी जगह एक मकाम रखती है मगर नज़म की अपनी एक बहुत ही पुरकशिश एक हैसियत है और मैं तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हूँ जो आप एक घंटे की नसर में जो आप गुफ्तगू करते हैं वो शेर में बहुत ही मुख्तसर तरीके बहुत ही शॉर्ट उसमें आप जो हैं वो चंद अशार में ही उस गुफ्तगू को इतने जामे तरीके से बयान करते हैं। जी सिस्टर रुबाब तहरा साहिबा फरमाइए आप क्या कहेंगी। वो मकाम और दर्जा नसीब फरमाए जो उसके खास मुकर्रर बंदों का है बेशक कहा तो मैं उस पर भी मैं अर्ज गुजारी में जा रही हूँ कि हमारी जिंदगी का सर रुबाब तहरा साहिबा आपसे माज़रत चाहती हूँ, हम लोग तो घर वाले हैं, हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, कॉलर हमारे मौजूद हैं, तो पहले हम उनकी कॉल रिसीव कर लें अगर आप इजाज़त दें तो। जी हमारे साथ कौन है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू, मैं मुदस्सरा बात कर रही हूँ सोलियन से जी। आपको और आपके मेहमानों को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम हिदायत टीवी की एनिवर्सरी के मौके पर आपको मुबारकबाद पेश करना चाहूंगी और आपका शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि इस प्लेटफॉर्म से ऑलवेज बेहतरीन प्रोग्राम पेश किए जाते हैं जिनसे हमारे इल्म में इजाफा होता है, हमारी मार्फत में इजाफा होता है। और दुआ देना चाहूंगी कि परवरदिगार आपको सेहत और सलामती अता फरमाए और आपकी पूरी टीम को, हिदायत टीवी की पूरी टीम को उनकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए ताकि वो आइंदा भी बेहतरीन अंदाज में प्रोग्राम पेश करते रहें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सिस्टर आपकी कॉल का। हम यकीन जानिए कि आपके जो व्यूज़ हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं और हम अपनी प्रोग्रामों को मज़ीद बेहतर करने में आप लोगों की जो गुफ्तगू होती है आपकी राय हमारे लिए बहुत ज़्यादा एक जामे हैसियत रखती है। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। जी तहरा रुबाब साहिबा सॉरी मैंने आपकी गुफ्तगू को मुनकता किया था, फरमाइए। कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं, बस यही जो खूबसूरत हमें परवरदिगार आलम ने इनायतों में से सहायता की थी तोहफा इस फहम और इदराक का अता किया कि अस्मा से तुम लकुम दीना की हमें तफसीर समझ में आई मन को तो मला फहाजा अली मला की ताबीर हमें समझ में आई उसके लिए जितना भी शुक्र कर परवरदिगार के हुजूर में उतना ही कम कि किसी को क्या पता कि अली क्या है। मन पे मैं तो गुफ्तगू करने लगूं तो मेरा ख्याल है रातें और दिन बीत जाए। तो मैंने कहा कि ये लोग तुमको जो नहीं जानते हो तुम्हें खबर क्या कि क्या अली है, तुम्हें खबर क्या कि क्या अली है, मकाम इबादत ठीक कही है और वहां तुमने जाना कि क्या अली, कहा तुमने जाना कि क्या अली है, न तुमने जाना कि जो अली है। जी जी बिस्मिल्लाह अच्छा मेरे ख्याल से आवाज़ थोड़ा सा कनेक्शन थोड़ा सा वीक हो रहा है और आवाज़ हम तक सही नहीं पहुंच रही है। तो इन द मीन वाइल हमारे साथ ज्वाइन किया है दुबई से सिस्टर सबा सज्जाद ने, हम उनके जो हिदायत टीवी के हवाले से उनकी जो तहनियत और मुबारकबाद है उनका जो पैगाम है वो हम अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मुत्तहिदा अरब अमारात दुबई से सबा सज्जाद आपके सामने हाजिर हैं, अपनी तमाम गुफ्तगू को ज़ुबान इस्मत के इल्हामी कलमात को आपके समझ में आने वाली ज़ुबान
کر جامع پہنا کر اپنے وقت کے امام کے سامنے تہنیت پیش کرتی ہوں. آپ سب لوگوں کو عید غدیر، عید مباہلہ بہت بہت مبارک ہو. دوسری مبارک بات جو اس پلیٹ فارم سے میں دینا چاہوں گی وہ ہدایت ٹی وی کے 13 سال مکمل ہونے پر ہیں. اللہ تعالیٰ ہدایت ٹی وی کو دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی عطا کرے. یہ جو وقت ہے اسلامی شعار کے ساتھ چلنے کا، اس میں ہدایت ٹی وی نے بہترین کردار ادا کیا ہے. وہ نہ صرف خود چلا ہے بلکہ ہم سب لوگوں کو اس راستے کی طرف جو کہ آل رسول، رسول اور آل رسول کا راستہ ہے، اس پر چلانے کی کوشش کر رہا ہے اور ہم اس کاوش میں اس کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ہدایت ٹی وی کو دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی عطا کرے. الہی آمین. شکریہ سسٹر صبا سجاد صاحبہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا اور ہماری خوشیوں میں شریک ہوئے، اور ہدایت ٹی وی کی 13th anniversary پہ آپ نے بہت ہی بہترین طریقے سے مبارکباد پیش کی ہے. خداوند کریم آپ کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے، اور جس طریقے سے گاہے بگاہے آپ ہمارے پلیٹ فارم کی زینت بنتی ہیں اور اپنے علم کو ہمارے ساتھ شیئر کرتی ہیں، اسی طریقے سے آپ اپنی سروسز دیتی رہیں اور ہدایت ٹی وی کے پروگراموں کو بہتر سے بہتر بنانے میں ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں. جی سسٹر طاہرہ، آپ جو ہیں گفتگو فرما رہی تھیں، اسی کو کنٹینیو کیجیے. جی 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 فرمائیے. جی جی میں یہ ہدایت کے لیے چند اشعار کہیں راستے میں تھی تو میں نے لکھے ہیں. لڑی یہ موتیوں کے دین کیے کے نصاب کی ہے، یہ دین ان کی جو کام کرتا ہے ہمارا ہدایت کے لیے. لڑی یہ موتیوں کی دین کے نصاب کی ہے، جو کار خیر ہدایت کے انتخاب کی ہے. سبحان اللہ. اور یہ حکم رب ہے ہدایت رسول پاک کی ہے، یہ حکم رب ہے ہدایت رسول پاک کی ہے، جو 14 گوہر قسمت کے انتفاق کی ہے. سبحان اللہ. اور یہ عرض و یہ فکر عرض و سما اور ہدایت انسان، یہ فکر عرض و سما اور ہدایت انسان، یہ باب میرے ہدایت کے انتخاب کی ہے، یہ باب میرے ہدایت کے انتخاب کی ہے. اور جو کھولے دہن صدف کا کھلتا خشک مٹی میں، دہن صدف کا نہیں کھلتا خشک مٹی میں، یہ موج اذن ہدایت کے پاک باب کی ہے. موج اذن ہدایت کے پاک باب کی ہے. اور جو کھولے راز خفی مخزن خفی کے یہاں، ہدایت سے جو کھولے راز خفی مخزن خفی کے یہاں، وہ راستہ ہے ہدایت صدا رضا کی ہے. اور یہ ہمارا ہدایت ٹی وی ہے کہ جو کائنات کو اتنی خوبصورت نعمتیں پہنچانے کا سبب بنا ہوا ہے. اس ترسیل کے لیے، عید کے لیے تمام ٹیم کو، منتظمین کو، آپ سارے جو اس کار خیر میں شامل ہیں، آپ کو اور خوبصورت سامعین کو، ناظرین کو تہے دل سے 13 سالہ انیورسری پر مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور 13,000 سال بھی اسی طرح آئندہ کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا جو ہمیشہ ہدایت ٹی وی کی ضرورت رہی ہیں، اور ہمارے ویورس جو کہ اپنے ڈونیشن کے ذریعے سے ہدایت ٹی وی کو رن کرنے میں ہماری سپورٹ کرتے ہیں. میں ان تمام ویورس کی بھی بہت شکر گزار ہوں جن کا کنٹریبیوشن ہے ڈونیشن کی صورت میں، وہ ہدایت ٹی وی کی ضروریات اس کے اخراجات میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اسی طریقے سے خداوند کریم آپ کو توفیق دے کہ اپنا حصہ ڈالتے رہیں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ کے رزق کو پاکیزہ تر بناتا جائے اور آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا چلا جائے. ہمیں جوائن کیا ہے سسٹر رابعہ میر نے، تو ان کو بھی ہم شامل کرتے ہیں اپنی گفتگو میں. جی سسٹر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تمام ہدایت کی ٹیم اور ہمارے ویورز اور ہمارے گیسٹ سب کو
बहुत बहुत मुबारक हो 13th एनिवर्सरी हदायत की, और बेशक हमने फलसफा बहुत बजा फरमाया कि इसमें कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा हमारे व्यूअर्स का भी है, हमारे ममरान का भी है जो सपोर्ट करते रहे हदायत टीवी को, आज तक सपोर्ट करते रहे हैं, और हम आइंदा भी चाहते हैं कि वो हमें सपोर्ट करें। और इसी तरह आपने रिजक को भी माशाल्लाह से रिसीव करने का एक तरीका है कि ये चैनल इमाम मसर का चैनल है और उन्हीं की वजह से चल रहा है आज तक। और वो कहते हैं कि खुदा की राह में हर्ज करें तो आपका रिजक भी बढ़ता है, तो उस हवाले से अगर हम इस दीनी काम में हिस्सा लेंगे और एक थाली भी सर्व करते हैं तो डेफिनेटली वो भी हमारा किसी न किसी वे में एक सदका जारी जा रहा है कि जो लोग देख रहे हैं, जिन्हें दीनी मालूमात मिल रही हैं, तो वो उस तरीके से काफ़ी कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत हदायत की मुबारक हो, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सिस्टर जी, फरमाइए। मैं खुदा हाफिज कहना चाहती हूँ। जी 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 बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सिस्टर तायरा रुबाब साहिबा के आपने हमारे प्रोग्राम में ज्वाइन इन किया, और माशाल्लाह से आपके प्रोग्राम से लोग बहुत मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, बहुत अच्छी फीडबैक मुझे मिलती रहती है गाहे बगाहे, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती वक्त हिदायत टीवी को देती हैं और अपने इल्म को हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करती हैं। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, और बहैसियत प्रेजेंटर्स के हम लोगों की बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने व्यूअर्स को मोटिवेट करें कि वो जो है वो अपने डोनेशन के ज़रिए से इस चैनल को जो है वो मजबूत से मजबूत तर बनाएँ, ताकि हम ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। लिमिटेड रिसोर्सेज की वजह से हम जो हैं वो इतना ज़्यादा नहीं वो सब कुछ कर पाते हैं कि जो हम करना चाहते हैं, तो नाज़रीन हमें आपकी सपोर्ट की अशद ज़रूरत है। तो सिस्टर सुकैना आप क्या फरमाएंगी इस हवाले से कि आप माशाल्लाह से तंजानिया से हैं और उसके गिर्द नवा के जो एरियाज़ हैं, तो मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने प्रोग्रामों के ज़रिए से लोगों को ज़रा मोटिवेट करें कि इसमें हिस्सा लें और अपना कंट्रीब्यूशन उनका इसमें होना चाहिए। और अगर जो हमारे व्यूअर्स सुन रहे हैं जो भी इंटरेस्टेड हैं इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करने के लिए और प्रोग्राम करने के लिए, तो मैं उन सब को दावत देती हूँ कि आप लोग जो हैं हमारी टीम से एडमिन से कांटेक्ट करें, और हम देखेंगे कि आप के अंदर जो सलाहियतें हैं जो कि हमारी उससे मैच करती हैं हमारी नीड्स और ज़रूरियात से, तो इंशाल्लाह हम आपको भी वो अपॉर्चुनिटी देंगे कि इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप भी अपने नॉलेज को हम अपनी कहना चाहिए टैलेंट को हमारे साथ शेयर कर सकें। जी सिस्टर सुकैना फरमाइए, कुछ कहना चाहेंगी मजीद? जी बस मेरी यही ख्वाहिश है कि कभी मैं आप लोगों से फिजिकली मिलूं एक दिन, इंशाल्लाह दूर हो अगर नसीब में होगा तो इंशाल्लाह हम लोग मिलेंगे। बिल्कुल बिल्कुल मिलेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। अब ज़रा से ये पेंडेमिक जो सिचुएशन है थोड़ा सा ये बेहतर हो जाए तो इंशाल्लाह हम ज़रूर, अगर खुदा ने चाहा तो जो नेक्स्ट एनिवर्सरी होगी वो हम अपने तमाम प्रेजेंटर्स जो मुख्तलिफ ममालिक से हमें ज्वाइन करते हैं और प्रोग्राम करते हैं उन सबको हम जो है वो यहाँ यूके में इनवाइट करेंगे। जी आपने कुछ फरमाया? अच्छा, अब हम जो हैं वो थोड़ा सा प्रोग्राम को और ज़्यादा इंटरेस्टेड बनाने के हवाले से हम जो हैं वो एक दफ़ा फिर जो है मदह सराय की तरफ जाते हैं, मनकबत की तरफ जाते हैं, और हमारे साथ ज्वाइन किया है हाशिम सिस्टर ने, वो अपनी बेहतरीन आवाज़ में जो है वो नजराना अकीदत पेश करेंगी आज के मखसूस दिन के हवाले से। जी बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। इस गदीर के मौके में एक कलाम पेशे खिदमत है बराए खुशनुदी दिए
شاہ نجف قلم تر سلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد و سب مل کے اپنے اپنے گھروں میں ساتھ دیجیے گا, جواب دیجیے گا, میلاد جشن کا ماحول بنائیے گا انشاءاللہ. غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, نرالی شان والا ابو طالب کا بیٹا, ہاں فضیلت کا مینارا ابو طالب کا بیٹا, علی مردوں کو جلائے علی سورج پلٹائے, کرشمے دیکھ کے جس کے زمانہ دھوکا کھائے, نسیری سمجھ نہ پائے خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا, ہاں خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا, ہو غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, نہ سب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی, نہ سب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی, شب ہجرت جو سویا خدا نے مرضی دے دی, شرف کا عرش مولا ابو طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, جو ان سے بغض رکھے گا بڑی مشکل میں پڑے گا, یہاں بھی ہاتھ ملے گا وہاں بھی ہاتھ ملے گا, ہے بخشش کا دروازہ ابو طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, اسے کہتے ہو کافی پیغمبر کا جو چچا ہے, اے فرضی باپ کے بیٹوں وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, ہے ابھی غیب میں بیٹھا علی طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, میرا ایمان علی ہے میرا قرآن علی ہے, میرا ایمان علی ہے میری پہچان علی ہے, زمانے والوں سن لو میرا سلطان علی ہے, شہنشاہی کا ادارہ ابو طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, مکی سے جلنے والوں مکہ سے رشتہ توڑو, اگر غیرت ہو ذرا بھی طواف کعبہ چھوڑو, کیوں ہوا ہے اس میں پیدا ابو طالب کا بیٹا, ہاں غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, ہاں نرالی شان والا ابو طالب کا بیٹا, فضیلت کا مینارا
अबू तालिब का बेटा। सुभान अल्लाह, बेहतरीन कलाम, बेहतरीन अंदाज से एज़ यूजुअल हाशिम सिस्टर ने पेश किया। खुदावंद करीम इनकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए, दीनों दुनिया में कामयाबी से हम किनार करें। और इसी तरीके से हमारे इस हिदायत टीवी के प्लेटफॉर्म की जीनत बनी रहें। बहुत शुक्रिया, जब भी मैं इनसे रिक्वेस्ट करती हूँ, ये लोग बावजूद इतनी मसरूफियात के कभी रिफ्यूज़ नहीं करती हैं। अक्सर शॉर्ट टर्म नोटिस भी होता है और वो जो हैं वो हमारे लिए ज़रूर अपनी मनकबत को हमारे साथ शेयर करती हैं। और मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, थैंकफुल हूँ तमाम रिसाइटर्स, मनकबत ख़ान, नोहा ख़ान जो हिदायत टीवी के बर्मिंगम स्टूडियो के प्रोग्रामों में शिरकत करते हैं और अपनी मनकबत से, अपनी नोहा खानी से तमाम हमारे व्यूवर को जो है वो मुस्तफीद करते हैं। मैं उन तमाम लोगों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जो हमारे प्रोग्रामों को बेहतर बनाने में हमारे माविन और मददगार होते हैं। तो सुकैना, आप कुछ कहना चाहेंगी, कुछ आप राय देना चाहेंगी, या अपने जो आपके गेस्ट्स हैं उनके हवाले से कुछ कहेंगी, या अपने आपके जो फॉलोअप करने वाले आपके प्रोग्राम के व्यूवर्स हैं उनकी कोई ओपिनियन या राय या सजेशन आप हमारे साथ शेयर करेंगी? जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह सो फार सर से मैंने आपको बताया कि बहुत अच्छा फीडबैक मिल रहा है, नॉट ओनली फ्रॉम तंजानिया बट फ्रॉम मेनी प्लेसेस अराउंड द वर्ल्ड। बर्मिंगम से भी ऑफ कोर्स मैसेजेस आते हैं और दुबई वगैरह से, कभी कभी ईरान वगैरह से भी आते हैं। तो काफी लोग जो है प्रोग्राम्स देख रहे हैं और उनको ये इनिशिएटिव बहुत अच्छा लगा है कि हम लोग जो है यूथ के हवाले से जो है टॉपिक हर हफ्ते उनके लिए लाते हैं। और बस वो यही कहते हैं कि प्रोग्राम कंटिन्यू करो इसी तरह से और इंशाल्लाह जिस अगर और आइडियाज हैं तो शामिल कर सकते हैं प्रोग्राम में। बिल्कुल बिल्कुल, आप बताएंगे आपके प्रोग्राम का नाम हमारे व्यूवर्स को, कि जिनको नहीं मालूम है, वैसे तो ज़्यादातर लोग प्रोग्राम देखते ही हैं, कि आपका प्रोग्राम का नाम क्या है और किस दिन आता है और किस टाइम आता है? जी बिल्कुल, तो प्लीज वॉच यूथ मैटर्स विद योर होस्ट सकीना मुश्ताक खबीब एवरी ट्यूसडे फ्रॉम 3 to 4 PM ओनली ऑन हिदायत टीवी। थैंक यू सो मच। मैं अपने कंट्रोल रूम से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपके पास कुछ हमारे प्रोग्राम के स्पेशल क्लिप्स हो कि जो हम अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें और वो अप्रिशिएट करें कि किस तरीके से दुनिया भर से लोग जो हैं वो हमारे हमें ज्वाइन करते हैं और अपने टैलेंट को हमारे साथ शेयर करते हैं। तो हमने गुज़िश्ता जो है शाबान में इमाम ज़माना कॉन्फ्रेंस की थी, वहाँ वो उस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक से लोगों ने शिरकत की थी और स्पेशली बहरेन से हमारी सिस्टर जहरा हुसैन साहिबा ने बच्चों का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम जो है वो हम पेश किया था और उसके क्लिप्स हम आपके साथ शेयर करते हैं जो कि आपने ज़रूर देखे होंगे, मगर जाहिर है कि आज एनिवर्सरी है तो हम दिखाना चाहते हैं कि हिदायत टीवी किस तरीके से आपके घरों तक नॉलेज को पहुंचा रहा है। अगर कि वो क्लिप तैयार है तो मैं चाहूंगी कि उसको शेयर करें हमारे साथ। और to serve a specific purpose, which leads us to the next question. If the imam being in ghaiba means that Allah is protecting him, then what is the purpose for which Allah has chosen him, right? That's a natural question. Before we get to the specific purpose that that the 12th imam has to serve, let's look at the next question, which is about the general, in general, what the role of imams is. All imams, not just specifically the 12th one. Are you ready? Fariz bhai, aap khana-e Kaaba ka tawaf karte hain, safa aur marwa ki sahi karte hain aur uske ilawa aap jo hai Hajj-e Aswad ko bosa dete hain,
तो अब वो जो पत्थरों का पूजने वाला है कल को आपसे पलट के ये कह सकता है कि ये क्या काम अंजाम दे रहे हैं. सो यू नो बेसिकली सारी चीज है इबादत चीज है. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग हमें खुदावंद ताला ने हज के जरिए बताया लोगों को. पता नहीं क्यों हमें हम पे दावा शिर्क लगाया जाता है जबकि खुद ये तमाम आमाल हैं तमाम चूंकि मुसलमानों की जाहिर है अक्सरियत है नजरियाती मुल्क है इस्लाम के नाम पे बना है. मगर जिस तरह से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों के हुकूक बताए वाज़ह किए और कुरान पाक जो आखिरी किताब है और तमाम things. And then you've got nafs al-mutmainna. This is the part of the self that we all hope to attain. And this part I would say is similar to what Abraham Maslow, who is also a very famous psychologist, talked about his self-actualization levels. And so self-actualization, reaching that top, and it's almost designed in a circle as well. It's a little bit different concept than get married for a greater purpose. And that was something that Allah subhanahu wa ta'ala had prescribed to Amirul Mu'mineen alayhi salam. And even at that point, if you look at the history, Amirul Mu'mineen alayhi salam goes to Aqil and he asks about a woman that would provide him brave. Like seeing Imam Zamana on such day in, you know, Hajj, like people who have performed Hajj have actually met Imam Zamana on this day because he is always there. He comes every year to do Hajj. We know that. And on that specific moment and that specific day of Arafah, it is like this are part and parcel of life. We cannot live without challenges, as you know very well, they are there to make us and not to break us. What is important is how we go about attending to those challenges. So if you do not have a good technique of attending to those challenges, then it can cause mayhem and it can lead to separation, which Islam doesn't want to see. याद दहानी करा दूं कि उनके जज्बात उनके एहसासात वो एक जैसे नहीं होते. मर्दों की अपनी बाज़ोकात सोच होती है लेकिन नेगेटिव नहीं होती खुदा ना खास्ता. बस उनका अपना अंदाज होता है कुछ काम करने का उनकी अप्रोच लाइफ को देखने की कुछ अपने अंदाज से होती है. उनके लिए जिंदगी की जो प्रायोरिटीज हैं वो उनकी शायद जॉब है और उनका बहरहाल रिस्क कमाना उनकी दूसरी टेंशन है. बाहर आ लड़कियां जो काम नहीं करती वो घर के अंदर ही उनकी सोच घूम रही होती है कि अरे ये ठीक कर लूँ वो कर लूँ. तो अगर आप कुछ चेंज करना चाहती हैं तो वो कम्युनिकेशन से कीजिए आहिस्ता आहिस्ता कीजिए कि आपके घर में आपको मेज कुर्सी पे खाने की आदत थी और ये कुछ भी नहीं करते याद करने की. आपको पता है कि गूगल मैप लगाऊंगा मैं पहुंच जाऊंगा हर जगह डेस्टिनेशन पहुंच जाऊंगा. जाहिरी तौर पर आसान हो गया है लेकिन बातनी तौर पर ये हमें अपना गुलाम बनाने की पूरी उसकी कोशिश है कि जो हमें कर रहा है. और इसके फिर दूसरी चीज जो इसके अंदर मुश्किलात आ गई है वो इसके अपने इसके अपना एक कानून है इसका अपना लॉ है ये पूरी अपनी दुनिया है जिसको हम साइबर वर्ल्ड कहते हैं उस साइबर वर्ल्ड के अंदर. जी नाज़रीन आपने देखा हमने मुख्तलिफ प्रोग्रामों की आपको क्लिप्स दिखाए हैं और टाइम की शॉर्टेज की वजह से हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं दिखा सकते हैं. और इन प्रोग्रामों के अलावा जो है वो जिस्मानी नशोनुमा के लिए और हेल्थ से रिलेटेड आपकी सेहत के लिए भी हम जो हैं वो हिदायत टीवी का जो कुकिंग शो होता है वो भी हम आपके साथ आपको की खिदमत में पेश करते हैं और उसमें मुख्तलिफ रेसिपीज़ हमारी जो व्यूअर्स हैं वो इंजॉय करती हैं और उनको मुख्तलिफ रेसिपीज़ मिलती हैं और वो अपने घर में ट्राई करती हैं. और अब हमारे साथ जो हैं वो ज्वाइन किया है हमको बहरीन से सिस्टर अंबर अब्बास साहिबा ने जो कि मोहबान ज़ैनब की प्रेजेंटर हैं और होस्ट करती हैं मोहबान ज़ैनब को. हम उनकी पैगाम को आपके साथ शेयर करते हैं. जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. और नाज़रीन को ढेरों ढेर मुबारकबाद पेश करती हूँ. माशाल्लाह 13 साल पहले ये चैनल जो मानिंदे दिए के रोशन हुआ था
आज माशाल्लाह से चिराग रंग की तरह रोशन है कि जिससे न जाने कितने दिए रोशन हो रहे हैं और इंशाल्लाह होते रहेंगे। ये दरअसल हम सब की एक कोशिश है, कावश है कि हम सब इस कारवां में शामिल अपना अपना हिस्सा डाल रहे हैं कि न जाने कब हमें उस लश्कर इमाम ज़माना में शामिल होने का इज़्ज़त मिल जाए कि जिसकी तमन्ना हर दौर में आशिकान करते हैं। अपनी बात का इख्तिताम मैं इन अशआर पर करती हूँ। ऐ दिल निकल के कूफ़े हिरस व हवस से चल, ऐ दिल निकल के कूफ़े हिरस व हवस से चल, आवाज़ दे रहा है ज़माना इमाम का। गैबत है दोस्तों शब आशूर का दिया, गैबत है दोस्तों शब आशूर का दिया, खैमा न छोड़ कर कभी जाना इमाम का। जाने किस पड़ाव में शामिल ये खाकसार, जाने हो किस पड़ाव में शामिल ये खाकसार, लश्कर तो हो चुका है रवाना इमाम का। बहुत शुक्रिया सिस्टर अंबर साहिबा आपके मैसेज का, मुबारकबाद पेश करने का, और हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप भी हमारे प्रोग्राम की जीनत बनती हैं माशाल्लाह से। और जी नाज़रीन, जैसे मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया कि हमारे प्लेटफॉर्म से कुकिंग शो भी होता है और हमारे साथ मौजूद हैं राबिया मीर साहिबा, और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये जो हैं वो दोबारा से कुकिंग शो लेकर आपकी खिदमत में आएंगी। क्यों ऑन एयर में सिस्टर राबिया मीर आपको जो है वो दावत दे रही हूँ, इस हवाले से क्या फरमाएंगी आप? जी जरूर इंशाल्लाह 2017 से मैंने हदायत के साथ ज्वाइन किया था और माशाल्लाह से एक फैमिली भी बहुत अच्छा माहौल मिला जो कि बाकी टीवी चैनल से बहुत हट करता था, और माशाल्लाह से बहुत अच्छा मेरा टाइम स्पेंड हुआ। अभी थोड़ा सा फुर्सत थोड़ी कम रह चुकी थी और टाइम की थोड़ा टाइम से नहीं आ पा रही थी, और इंशाल्लाह मैं दोबारा से ज्वाइन करूंगी और इंशाल्लाह कुकिंग में वो रेसिपीज देख ले आएंगे कि जो जो हेल्पिंग हो फायदा भी और यूनिक रेसिपीज देख ले आएंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह नाज़रीन, आप लोग जो हैं वो राबिया मीर के रेसिपीज़ को जो है एंजॉय करेंगे जो आपके साथ वो शेयर करेंगी। और अब मैं ये भी चाहूँगी कि हमारे बर्मिंगम स्टूडियो से जितने भी प्रोग्राम नशर होते हैं और उसमें हमारी जो टीम इन्वॉल्व है उन तमाम जो अफराद हैं, जी तमाम अफराद जो हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। और मैं चाहूँगी कि वो जो बिहाइंड द कैमरा काम करते हैं जो कि हकीकत है कि जो है स्क्रीन पे प्रोग्राम को बेहतर तरीके से नशर करने में उनकी जो सर्विसेज हैं, उनका जो कंट्रीब्यूशन है, उनका जो एफर्ट है, हम उसको भी बहुत ज़्यादा उनकी रिस्पेक्ट करते हैं और बहुत ही उनके तआवुन के शुक्रगुजार हैं। बिलखुसूस हमारे जो ब्रदर ज़ैन हैं जो बर्मिंगम स्टूडियो जिनके ऊपर कायम है और वो ऑल इन वन माशाल्लाह से बहुत ही कहना चाहिए कि बाय पर्सन ही इज़ अ सच अ डिवोटेड एंड सिंसियर शख्सियत हैं। और मैं चाहूँगी कि आज चूँकि हिदायत टीवी की एनिवर्सरी हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ आप भी कैमरे के आगे आइए और हमारे साथ जो आपका एक्सपीरियंस है, जो हम अक्सर लास्ट मिनट में आपको कुछ सजेशन देते हैं और आप माशाल्लाह से हमारी हर बात को पूरा करते हैं और कंफर्ट देते हैं और हमारे जो होस्ट आते हैं उनकी मेज़बानी भी करते हैं, मेहमानी भी करते हैं, तो अगर आप भी आके स्क्रीन पे हमारे व्यूअर्स से मुलाकात करें और उनके साथ अपनी इस एफर्ट को शेयर करें। नहीं, आपको आना पड़ेगा ज़ैन, मैंने अच्छा वो पहले ही मुझे उस पर कह रहे हैं कि नहीं मुश्किल है, इस वक्त में जो हूँ वो बहुत ज़्यादा हैंडफुल हूँ तो नहीं आ सकूँगा, मगर इंशाल्लाह हम उनकी भी आप लोगों को ज़ियारत करवाएंगे।
तो हमारे साथ जो है वो हमें ज्वाइन किया है बहरेन से सिस्टर जहरा हुसैन ने, और वो भी आज के दिन की मुबारकबाद पेश करना चाहती हैं, और जिनका आपने क्लिप भी देखा था जिन्होंने बच्चों का क्विज का प्रोग्राम बहुत ही बेहतरीन तरीके से उन्होंने जो है वो अरेंज ऑर्गेनाइज किया था और हमारे व्यूअर्स ने उसको बहुत अप्रिशिएट किया था। जी सिस्टर जहरा हुसैन साहिबा फ्रॉम बहरेन। वालेकुम अस्सलाम। तेरहवीं सालगिरह पर चंद तासुरात आपकी खिदमत में हाजिर हैं। शब्बीर का मकसद जो समझ लेता जमाना, कुरान को समझने में ये दुश्वारी ना होती। कुरान और अहले बैत की ही तालीमात हिदायत टीवी की सरगर्मियों का महवर हैं, और इसीलिए हिदायत टीवी की सालगिरह और गदीर के मौक़ों का यकसा होना मौजू समझ में आता है, क्योंकि एक तरफ तो खुदा ने गदीर के दिन अपने दीन को कमाल तक पहुंचाया और इत्माम नेमत की, और दूसरी तरफ हिदायत टीवी पहले दिन से ही एक ही प्लेटफॉर्म के ज़रिए मुसलमानों की नई नस्ल तक गदीर के पैगाम को नहायत मौजू तरीके से पहुँचा रहा है। ये दुनिया चाहती थी मुझे बर्बाद करना, ये दुनिया चाहती थी मुझे बर्बाद करना, दर अली पर आकर मैंने बाजी पलट दी। दर अली तक हर खास व आम की रसाई कराने में हिदायत टीवी की कई काबिल क़दर खिदमात हैं जिनको सराहना चाहिए। हम दुआगो हैं कि हिदायत टीवी के मुंतज़मीन इसी तरह खालिसतन रब्बे करीम की रज़ा के लिए जस्तजू में आगे बढ़ते रहें। आमीन। हिदायत टीवी को तेरहवीं सालगिरह बहुत मुबारक। शुक्रिया सिस्टर ज़हरा हुसैन। आई नो कि आप भी माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं, और जो आपकी कंट्रीब्यूशन है हमारी कम्युनिटी के टूवर्ड्स में बहुत ज़्यादा उसको अप्रिशिएट करती हूँ। और मेरा बहरेन जाना होता है अय्याम मुहर्रम में, और माशाल्लाह से ये बच्चों के को एक बहुत ही प्रॉपर माहौल प्रोवाइड करती हैं और मजलिस करती हैं बच्चों की, और उसमें बहुत अनथक मेहनत करती हैं, और माशाल्लाह से खुदा ने करीम इनकी भी तौफीकात में इजाफा फरमाया। अब हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से ज़ाकरा सैयदा निघत रिजवी साहिबा ने, वो भी हिदायत टीवी की एनिवर्सरी पे मुबारकबाद पेश करना चाहती हैं। आइए हम उनकी गुफ्तगू को भी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप उससे ये कहना चाहती हूँ कि आप सबको हिदायत टीवी की तेरहवीं सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो, और यकीनन ये कितना बेहतरीन चैनल है कि जिससे हम सब और ख़ास तौर से नई नस्ल मुस्तफ़ीद होती है। बहुत मालूमाती प्रोग्राम मज़ी अदबी और वाकई हमारे दिल में बहुत इजाफा होता है, और हमारी दिली दुआएं हैं, नेक तमन्नाएं हैं हिदायत टीवी के तमाम मेहमान के लिए, जितने मेहमान मेज़बान इसमें आते हैं उन सब के लिए, कि अल्लाह ताला इस चैनल को और बहुत तरक्की दे और कामयाबी हासिल हो। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सिस्टर निघत रिजी साहिबा फ्रॉम इस्लामाबाद। माशाल्लाह से आपकी तहनियत मुबारकबाद को हमने कबूल किया। और जी नाज़रीन, हम अभी भी आपके फ़ोन कॉल्स के मुंतज़िर हैं कि आप लोग भी हिदायत टीवी के एनिवर्सरी पे अगर मुबारकबाद पेश करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, और अगर आप अपनी राय देना चाहते हैं, कुछ सजेशन आपके पास हैं, तो हम बैठे हैं आपकी बात को सुनने के लिए और उस पर अमल करने के लिए भी। और मैं जो हूँ वो अपने जो हमारे चेयरपर्सन हैं हिदायत टीवी के मोहतरम रिस्पेक्टफुल हस्ती जनाब मौलाना ग़ुलाम हुसैन अदील साहब की भी बहुत शुक्र गुज़ार हूँ। बहुत दिल से दुआएं निकलती हैं, मौला इनको सलामत रखे, नज़र बस्ते महफूज रखे, और ये जो कदम पे अपने कारवां को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और पैगाम हक को आम करने में जो इनकी काविश और कोशिश है, अल्लाह सुब्हान ताला इस काविश को कबूल करें, और इनके साथ इनके कारवां में जितने भी अफराद हैं
جو خلوص نیت کے ساتھ روز اول سے ان کے ساتھ اٹیچ ہیں اور جتنا بھی ہارڈ شیپ اور ہارڈ ٹائم ملا ہے مگر وہ استقامت کے ساتھ پوری انٹائر ٹیم کھڑی رہی ہے اور کبھی پیچھے نہیں ہٹی ہے. میں ان سب کے حق میں دعا گو ہوں کہ معبود بھرق ان کے اندر وہی حوصلہ جو ہے وہ قائم و دائم رکھے. اور جیسا کہ آپ سب ناظرین جانتے ہیں کہ ہدایت ٹی وی کی جو اوپننگ تھی اتنے اہم دن پہ ہوئی ہے کہ جس کو عید غدیر کا دن کہ جس دن اس کا پہلا پروگرام شروع ہوا تھا. اور حقیقت ہے کہ دنیا مٹانا چاہے جتنا بھی پیغام غدیر کو ہدایت ٹی وی جو ہے ڈٹا ہوا ہے کبھی مٹنے نہیں دے گا انشاءاللہ عزیز. اور اس پیغام غدیر کو جیسے کہ ہمارے قائد جو ہیں آیت اللہ خامنائی نے بہت ہی بہترین ایک جملہ کہا عید غدیر کے موقع پر کہ عید غدیر کو سب سے زیادہ شدت کے ساتھ جوش اور ولولے کے ساتھ منانا چاہیے کیونکہ اگر غدیر کو اہمیت دی جاتی اور اس کو شدت کے ساتھ سیلیبریٹ کیا جاتا جیسے کہ وصیت تھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ گزشتہ انبیاء جو ان سے پہلے انبیاء گزرے ہیں ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تاکید تھی کہ وہ اس دن کو جوش اور ولولے کے ساتھ سیلیبریٹ کریں. اور یہی وہ مخصوص دن تھا یوم غدیر کا 18 ذلحج کہ جس میں گزشتہ انبیاؤں نے اپنے جانشین کا منتخب کیا بحکم خدا ان کا اعلان کیا اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی وصیت کی مولا کائنات کو اور تمام امت کو کہ اس دن کو عید غدیر کو پرجوش طریقے سے منایا جائے. اگر عید غدیر کو سمجھا جاتا اور منایا جاتا صحیح معنوں میں تو کربلا رونما نہیں ہوتی. تو یہ بھی سہرا ہدایت ٹی وی کو جاتا ہے کہ وہ کسی بھی دن شروع کر سکتے تھے, اپنی نشریات کی اوپننگ کر سکتے تھے, مگر انتخاب کیا تو یوم عید غدیر کا جس کے سبب آج تک کتنی بھی رکاوٹیں آئیں, دشواریاں آئیں, مشکلات آئیں, بہت سے لوگوں نے بے وفائیاں کی, مگر ہدایت ٹی وی اسی طریقے سے اسی جذبے کے ساتھ اسی جوش کے ساتھ اسی اخلاص کے ساتھ جو ہے وہ اپنے راہ پر گامزن ہے اور انشاءاللہ اسی طریقے سے جو ہے وہ دین اسلام کی خدمت کرتا رہے گا. اور ناظرین ہمیں آپ کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے, اس کے علاوہ آپ کی جو فائنینشیل سپورٹ ہے اس کو ہم بہت زیادہ ریگارڈ کرتے ہیں, بہت زیادہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, وہ بھی اس کا بھی سلسلہ مسلسل جاری اور ساری رہے گا تو یہ چینل جو ہے وہ روز بروز ترقی کرے گا. جی ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں میں چاہوں گی تھوڑا سا وہ بھی گفتگو کریں تو مجھے تھوڑا بریک ملے. جی آپ کچھ کہیں گی سکینا؟ جی مجھے بس یہی کہنا ہے کہ ایز یو مینشنڈ کہ وی ہیو ٹو تھینک دا پیپل ہو آر بیہائنڈ دا کیمرا بیکاز اٹس ویری ٹرو دیٹ ا لاٹ آف ایفرٹ گوز آن بیہائنڈ دا کیمرا وچ وی ڈونٹ ریئلی ریئلائز ہاؤ مچ ٹائم اٹ ٹیکس اسپیشلی وین اٹ کمز ٹو ایڈیٹنگ اینڈ آل آف دیٹ. سو آئی ریئلی تھینک all the team, especially brother Zain. Yes, I would like to thank him that he's very cooperative, and jazakallahu khairan for making our programs come out so good. Bilkul and inshallah hamari Allah subhanahu wa taala hamari tawfiqat mein bahut izafa farmaye beshak. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری انٹائر ٹیم ماشاءاللہ سے ایک یونٹ ایک فیملی کی طرح جو ہے وہ ساتھ میں ہوتی ہیں. تو میں بہت شکر گزار ہوں سسٹر سکینہ آپ کی اور سسٹر رابعہ آپ کی کہ آج آپ لوگوں نے پروگرام میں شرکت کی اور ہمارے ساتھ ہدایت ٹی وی کی 13 اینیورسری سیلیبریٹ کی. خداوند کریم آپ کے اس ایفرٹ کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. جی ناظرین
اب ہم جو ہیں وہ اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جا رہے ہیں. میرے خیال سے اب بہت کم ٹائم شاید رہ گیا ہے, تو ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اور آپ سے اجازت سے پہلے میں نے کچھ اشعار میری نظر سے گزرے تھے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. میں ذرا کنٹرول روم سے پوچھ لوں کہ میرے پاس ٹائم ہے یا میں پھر اجازت لوں. میرے خیال سے مجھے آواز نہیں آ رہی ہے کنٹرول روم سے. جی تو بہرحال کوئی کالر ہے ہمارے ساتھ موجود؟ سب پیغام ہمارے جو ہیں کمپلیٹ ہو گئے ہیں. جی سسٹر رابعہ اور سسٹر سکینہ, آپ سے بھی میں اجازت چاہوں گی. آپ اگر کچھ میسج دینا چاہتی ہیں تو پلیز آپ پلیز فرمائیے. جی میرا بے شک اور اور ہمارے بہت شکریہ سسٹر آپ لوگوں کے پروگرام میں شرکت کرنے کا. جی ناظرین اب ہم سے جو ہے وہ اجازت چاہیں گے, اور اجازت لینے سے پہلے جیسے میں نے عرض کیا کہ میری نظر سے کچھ اشعار گزرے تھے, وہ آپ کے ساتھ جلدی سے میں شیئر کرتی ہوں. یہ غالباً کوئی سیدہ معصومہ بتول ہیں جن کی شاعری ہے, یا انہوں نے یہ اشعار شیئر کیے تھے. میں آپ کے ساتھ آپ کے سامنے ان کو پیش کرتی ہوں. کیا جو خالق ہستی نے اہتمام غدیر سنایا احمد مختار نے پیام غدیر, غدیر منزل انعام جاودانی ہے, غدیر مذہب اسلام کی جوانی ہے, غدیر دامن صدق و صفا کی دولت ہے, غدیر کعبہ و قرآن کی ضمانت ہے, غدیر سرور معراج آدمیت ہے, غدیر دین کی سب سے بڑی ضرورت ہے, غدیر منزل مقصود ہے رسولوں کی, غدیر فتح ہے اسلام کے اصولوں کی, متاع کونو مکان کو غدیر کہتے ہیں, متاع کونو مکان کو غدیر کہتے ہیں, چراغ خانہ جان کو غدیر کہتے ہیں, صداقتوں کی زباں کو غدیر کہتے ہیں, عمل کے روح و رواں کو غدیر کہتے ہیں, غدیر منزل تکمیل ہے سفر نہ کہو, نبی کی صبح تمنا ہے دوپہر نہ کہو, خلق پیغمبر بھی تیغ فاتح خیبر بھی ہے, خلق پیغمبر بھی تیغ فاتح خیبر بھی ہے, یعنی مرحم کبھی پہ انسانیت نشتر بھی ہے, ذہن کی دیوار ٹوٹی باب خیبر کی طرح, دل کے دروازے کھلے اللہ کے گھر کی طرح, موج نفرت میں محبت کے کنول کھلنے لگے, خون کے پیاسے بھی آپس میں گلے ملنے لگے, بزم ہستی میں جلال کبریائی ہے غدیر, بحر امت امر حق رہنمائی ہے غدیر, اے مسلمان دیکھ یہ دولت کہیں گم ہو نہ جائے, اے مسلمان دیکھ یہ دولت کہیں
गुम हो न जाए मुस्तफ़ा की जिंदगी भर की कमाई है गदीर। महबूद बरक हमें तौफीक दे कि हम अपने किरदार में अपनी गुफ्तार में पैगाम गदीर को जिंदा रखें और निज़ाम विलायत के तहत अपनी ज़िंदगी को बसर करें। और हिदायत टीवी की तरफ से और उसकी इंटायर टीम की तरफ से मैं तमाम व्यूवर्स को मुबारकबाद पेश करती हूँ हिदायत टीवी की एनिवर्सरी की। और दुआ गो हूँ माबद बरक चहारदा मासूमीन के सदक़े में आपको हर बलियात व आफात व मुसीबत से महफूज रखे। रब्बी जअलनी मुक़िमस सलात व मिन ज़ुर्रियती। माबद बरक हमको और हमारी औलाद को सोमो सलात का पाबंद बनाए और मुसलमानों में इत्तेहाद और एका पैदा कर जल्द अज जल्द इमाम बरहक का ज़हूर फरमा और हमको उनके नासरान और मददगार में शामिल फरमा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कुलूबना अला दीनिक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।